next session is a conversation with Kabir Khan, who's a film director, screenwriter, cinematographer, and maker of Bajrangi Bhaijaan. So may I now invite on stage Mr. Kabir Khan in your big round of applause. To moderate this, we have our own very equal man, the filmmaker who started his careers with ad films and graduated to feature films. His last big stint last year is very, very popular with all of us. It's Ho Man Jahan. May I now invite Asim Raza. Asim, it's the two of you. Thank you, Kabir, we still need you. Assalamu alaikum ji, how is everyone? Abhi bada main dekh raha tha, bahut sab uptight se baithe hue, taiyan shaiyan lagayi hui hain, obviously corporate sa event hai. But hame dekhe sir, hum filmmakers hain, so main request karunga sabse ki taiyan dheeli kar lein aap, kyunki ye ab item number ka time aa gaya hai. So, mujhe abhi ek hafta pehle Masood Hashmi sahab ne phone kiya, and he told me that ye seminar hone ja raha hai aur yahan pe ایک بہت معزز شخصیت کو وہ بلانے لگے ہیں ہندوستان سے میں نے کہا کوئی کنگ خان آ رہے ہوں گے تو انہوں نے کہا جی آپ ماڈریٹ کریں گے لیکن وہاں سے ہم کبیر خان صاحب کو جو ڈائریکٹر ہیں بہت نامی گرامی ان کو بلا رہے ہیں ناؤ دیٹ واز کوائٹ این ایکسائٹنگ نیوز فار می بیکاز میں نے کہا چلیں فار ونس ہم سیلفیز سے شروع ہو کے سیلفیز پہ ختم نہیں کریں گے بٹ کہ ہم کچھ سبسٹنس کی باتیں کریں گے اور کچھ اچھا سننے کو ملے گا سیکھنے کو ملے گا لیکن کل رات جب میں ڈنر پہ آیا جو کہ کبیر صاحب کے اعزاز میں تھا تو وہاں پہ تو ویسے ہی کچھ لائنیں تھیں اور کچھ اسی طرح کا ماحول تھا ہر انسان کے پاس ایک سوال تھا ان کے لیے اور وہ سوال تھا کیا میں ایک سیلفی لے سکتا ہوں سو آئی جسٹ ریئلائزڈ کہ کنگ خان بننے کے لیے صرف ایکٹر ہونا ضروری نہیں ہے کنگ خان بننے کے لیے آپ کو لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کرنا ضروری ہے اور ایسا کرنے سے آپ چاہیں ایکٹر ہوں ڈائریکٹر ہوں یا کچھ بھی ہوں آپ کنگ خان بن جاتے ہیں سو ٹوڈے وی ہیو کبیر خان ایز آر کنگ خان اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ٹاک ٹو ہم ہم پوچھتے ہیں ان سے کہ واقعی یہ سب کچھ کیسے کر لیتے ہیں ہاؤ آر یو کبیر آئی ایم گڈ السلام علیکم آئی ڈونٹ تھنک شاہ رخ کڈ لائک می بینگ کالڈ کنگ خان لیکن فین سنا یہاں بہت اچھی چل رہی ہے تو آئی تھنک ڈیفینیٹلی بٹ آئی ایم ریئلی ہیپی ٹو بی ہیئر جب اسفر نے مجھے بولا کہ آپ آئیے یہاں مارکیٹنگ کانفرنس میں تو پہلے تو میں نے سوچا میں کیا کروں گا یہاں کیونکہ میں تو اپنے فلم کی مارکیٹنگ ٹیم سے لڑتا ہی رہتا ہوں صرف اور کچھ کرتا ہی نہیں ہوں میں کیا بولوں گا بٹ دین آف کورس دا اٹریکشن آف کمنگ ٹو کراچی دا اٹریکشن آف بینگ ایبل ٹو کم ٹو پاکستان واز امینس اینڈ آئی سیڈ میں ضرور آؤں گا انفارچونیٹلی صرف ایک دن کے لیے آپ آیا ہوں لیکن آئی تھنک اٹس اے بگننگ اینڈ آئی ہوپ ٹو کیپ کمنگ بیک انشاءاللہ سو جی کبیر یہ بتائیے آپ کو میں دیکھ رہا ہوں کل سے یو سیمز لائک اے ریئل پیپلز پرسن اینڈ یو سیم لائک گیٹنگ کنیکٹڈ ٹو پیپل ویری ویل از دس یور فرسٹ ٹرپ ٹو کراچی بائی دی وے جی دس از مائی فرسٹ ٹرپ ٹو کراچی میں لاہور جا چکا ہوں اور بہت مزہ آیا مجھے وہاں میں آئی وینٹ فار ان اناؤنسڈ وزٹ کا بالکل انڈر دا ریڈار تین چار دن میں صرف یو نو سڑکوں پہ گھوما جہاں من کیا وہاں بیٹھ کے کھانا کھایا لوگوں سے ملا بہت مزہ آیا یو رائٹ آئی ایم اے پیپلز پرسن میرے کو بہت مزہ آتا ہے انٹریکٹ کرنے میں لوگوں سے دیٹس ایکسلنٹ آئی ہوپ آپ کراچی کی سڑکوں پہ بھی گھوم رہے ہیں اور کھانا کھا رہے ہیں جی کتنا ہو سکتا ہے اس کے بعد سے یہ تمام لوگوں کو پتہ چل گیا ہے تو آپ کے پیچھے ایک جلسہ چل رہا ہوگا اور اچھا ہے کراچی میں بھی رونق لگے گی بڑے دنوں کے بعد مجھے یہ بتائیں کبیر کے میں پڑھ رہا تھا آپ کے بارے میں اور میں نے پڑھا کہ آپ کو بڑا شوق رہا ہے آپ نے شروعات کی ایک ادر ڈاکیومنٹری فلم میکر جی تو یہ دہلی کا بچہ جو اپنے آپ کو ہسٹری بف کہتا تھا جی یہ بالی ووڈ میں کیسے پہنچ گیا جی ایکچولی کافی انٹرسٹنگ جرنی رہی ہے جیسے آپ نے صحیح کہا میں ایکچولی دلی میں پلا بڑا ہوں اور میرے جو فادر ہیں وہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے ایک فاؤنڈنگ پروفیسر تھے رشید الدین خان اور ہمارے گھر میں جو ایک ڈائننگ روم کانورزیشن ہوتا تھا وہ یہی ہوتا تھا ہسٹری پالیٹکس کیا ہو رہا ہے دنیا میں تو بچپن سے ایک تھوڑی سی وہ آئی تھنک ہورائزنس تھوڑے وائڈن ہوئے کہ دنیا میں آس پاس جو ہو رہا ہے اس کے کانٹیکسٹ میں ہمیشہ سوچتا رہتا تھا میں اور پھر گریجویشن کے بعد میں نے اپنا ماسٹرز ڈگری فلم میکنگ میں کیا اور اس کے بعد میں ڈاکیومنٹریز میں میں نے کام شروع کیا اور ڈاکیومنٹریز جوائن کرنے کا بھی میرا ایک ہی مقصد تھا کیونکہ مجھے یاد ہے کہ میرا سب سے بڑا پیشن ایز اے اسٹوڈنٹ واز ٹریول
ट्रैकिंग ट्रैवलिंग जितना कर सकता था मैं वो करता था. और एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर आए थे, हमें दिखा रहे थे एक फिल्म उनकी जो उन्होंने अंकोरवाट कंबोडिया में शूट करी थी. और हम उनसे ऐसे ही सवाल पूछ रहे थे उस फिल्म के बाद, उन्होंने कहा कि आप लोगों को अगर ट्रैवल करना है तो डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाएं. वो एक लाइन मेरे जहन में अटक गया कि यार ट्रैवल करना है तो डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाएं, तो मैं डॉक्यूमेंट्रीज ही बनाता हूँ. okay. और उसके बाद फिर एक बहुत फेमस जर्नलिस्ट हैं दिल्ली में, सईद नकवी, तो वो उस ज़माने में दुनिया भर घूमते थे और रिपोर्ट करते थे पॉलिटिक्स के बारे में, लेकिन एक साउथ एशियन कॉन्टेक्स्ट के साथ. सिर्फ CNN BBC जो एक वेस्टर्न पर्सपेक्टिव था, उसके अलावा एक साउथ एशियन कॉन्टेक्स्ट में वो रिपोर्ट करते थे. तो मैं उनके साथ चिपक गया. मैंने कहा आप मुझे ले चलें, मैं आपके लिए शूट करूंगा, एडिट करूंगा. और उनके साथ मैं कुछ 60 कंट्रीज घूमा हूं इन अ स्पैन ऑफ अबाउट 5-6 इयर्स. फिल्म स्टडीज से पहले की बात है? फिल्म स्टडीज के बाद. अच्छा. तो उनके लिए मैं ये बनाता था TV फीचर्स, और कैमरा भी करता था, एडिट भी करता था. और वो एक बहुत मेरे लिए ट्रेनिंग ग्राउंड एक सही रहा है, क्योंकि दैट हेल्प मी सी अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव टू एवरीथिंग. कि एक होती है कहानी जो मीडिया से आप सुनते हैं, स्पेशली BBC और CNN वगैरह से एक आपको एक पर्सपेक्टिव मिलता है, वो एक वेस्टर्न पर्सपेक्टिव होता है. लेकिन जब ट्रैवल करना शुरू किया तो महसूस हुआ कि एक हमेशा एक गैप होता है इन द स्टोरी दैट्स बीन टोल्ड टू अस एंड द स्टोरी दैट रियली एग्जिस्ट्स ऑन द ग्राउंड. तो वो एक जोन जो है मेरा, वो बहुत मुझे इंटरेस्ट करने लगा. और मैं अब इन रेट्रोस्पेक्ट जब मैं अपनी फिल्में देखता हूँ तो वो एक जोन है जिसमें मेरी सारी कहानियाँ हैं. इन द गैप बिटवीन द स्टोरी दैट शुड हैव बीन टोल्ड टू अस एंड द स्टोरी दैट वाज एक्चुअली टोल्ड. दैट्स वेरी ट्रू. के कबीर की जितनी भी फिल्में हैं, 5 फिल्में आपने बनाई हैं, और पांचों फिल्मों में एक सोशियो पॉलिटिकल बैकड्रॉप बहुत स्ट्रांग होता है, और उसके सामने आपके कैरेक्टर्स खड़े होके आपकी उनकी जुबानी आप लोगों से बात करते हैं, लोगों से नहीं आप कौमों से बात करते हैं, मैंने देखा है. एंड हेंस यू गो मैग्नानिमस. मुझे ये बताइए कि ये सब तो अपनी जगह ठीक है, डॉक्यूमेंट्री बनाई और घूमने का शौक था. एक्चुअली हमें जब घूमने का शौक होता है तो हम एड फिल्म्स बनाने लग जाते हैं. हमारे लिए ज़रा फ़र्क है. बट नेवरदलेस मुझे ये बताएं कि ये कैसे हुआ कि आपकी डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग आपको यशराज तक लेके चली गई? जी, तो मैं बना रहा था डॉक्यूमेंट्रीज, लेकिन मुझे थोड़ा सा एक फ्रस्ट्रेशन ये हो रही थी, क्योंकि आई थिंक हिंदुस्तान में और आई थिंक पाकिस्तान में भी वही एक नज़रिया होगा कि डॉक्यूमेंट्रीज़ का स्पेस बहुत छोटा है. तो वो लगता था यार मैं कैसे एक कहानी सुनाऊं जो सब देख पाएँ. और ऑब्वियसली सबसे जो पावरफुल मीडियम है वो है बॉलीवुड, द बिग स्क्रीन. और एक इंसिडेंट मुझे बहुत अच्छी तरह याद है जिससे मुझे मैंने रियलाइज़ किया कि क्या इम्पैक्ट है बॉलीवुड का. और वो था 2001 में अफगानिस्तान में मैं एक डॉक्यूमेंट्री कर रहा था. दिस वॉज नवंबर जब बॉम्बिंग चल रही थी और तालिबान रजीम टूट रहा था. तो मैं और मेरा एक दोस्त हैं राजन, हमने कहा कि हम जा रहे हैं अफगानिस्तान, क्योंकि हम पहले भी कुछ काम कर चुके थे वहाँ, डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे. अब उस टाइम पे एज अ डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर हमें पाकिस्तान का वीज़ा नहीं मिलता था कि हम पेशावर से चले जाएँ जैसे सब सेंसिबली जा रहे थे. तो हमें वी आर टू फ्लाई ओवर पाकिस्तान, रीच ताजिकिस्तान, और वहाँ से बॉर्डर क्रॉस करके कोशिश कर रहे थे अफगानिस्तान में घुसे. तो अटक गए कुछ 14 दिन दुशंबे में अटके रहे. कभी स्नो स्टॉर्म हो जाए, कभी ब्लिजर्ड हो जाए, कभी जिस हेलीकॉप्टर को लेना था वो क्रैश हो जाए, मतलब बिल्कुल ही अटक गए. फाइनली 14th डे पे मुझे याद है हम वहाँ पे गए और मैंने देखा एक रशियन हेलीकॉप्टर जो है वो वार्म अप हो रहा है जाने के लिए. तो हमने कहा यार कुछ भी हो इस हेलीकॉप्टर में घुसना है. अब मैंने कहा कैसे करें, तो हमने एक अपना जो इंडियन तरीका है चीज़ें करने का वो किया. हम रशियन हेलीकॉप्टर पायलट को थोड़ा साइड में ले गए और हमने थोड़े से डॉलर्स उनको दिए, थोड़े तो नहीं एक्चुअली बहुत ज़्यादा ले गए, वो $2,000 दिए हमने उन्हें. अच्छा. और उन्होंने वो मेडिकल सप्लाइज लेके जा रहे थे, उन्होंने मेडिकल सप्लाइज में छुपा दिया हमें हेलीकॉप्टर में और हम वहाँ से उड़ लिए. ये रशियन पायलट थे? ये रशियन पायलट थे, इंडियन पाकिस्तानी नहीं थे? नहीं नहीं, ये रशियन थे बिल्कुल. वहाँ आई थिंक उनका उस टाइम जो एक हाल था वो आई थिंक हमारे जैसा ही था. तो हम गए, 40 मिनट का फ्लाइट थी थ्रू द हिंदूकुश माउंटेंस, और काबुल के बाहर कहीं, खुदा जाने किधर बाहर, लेकिन कहीं काबुल से पहले चॉपर नीचे लाए और बिल्कुल जस्ट 20 फीट शॉर्ट ऑफ द ग्राउंड और कहते हैं अब कूद जाओ. मैं कहा कूद जाओ मतलब क्या, नीचे करो इसे, कहाँ कूदें. और यू कैन ओनली सी माउंटेन्स अराउंड, कहाँ है काबुल कुछ समझ में नहीं आ रहा, बस पहाड़ पहाड़ बर्फ और कुछ नहीं. कह रहे नीचे कूद जाओ.
मैंने कहा नीचे तो करो कैसे कूदेंगे. इसे नहीं नहीं सम टेक्निकल प्रॉब्लम अबाउट इफ द चॉपर गोज डाउन फिर उसका एक मिनिमम टाइम होता है फॉर इट टू अगेन स्टार्ट फ्लाइंग कुछ ऐसा था. उसने कहा मैं नीचे नहीं जा सकता वैसे भी आप इलीगल हो और यू नो आई विल गो ऑफ द रेड और जंप. सो आई वी हैड टू जंप एंड दिस इज द सीन एग्जैक्टली द वे इट केम इन माई फर्स्ट फिल्म काबुल एक्सप्रेस वेयर जॉन एंड अर्शद जंप ऑफ अ चॉपर. So we jumped off that chopper and 20 feet wow. with camera everything and the chopper took off. अब हम खड़े हुए हैं पहाड़ों में बीच में कुछ समझ में नहीं आ रहा किधर काबुल है और एक इंसान दिखाई देता है दूर से आ रहा है और वो जैसे जैसे पास आया समझ में आया कि वो कुछ 6 feet 4 inches का था by about 4 feet और उसके हाथ में कलाशनिकॉफ था which he was cocking. अब उसने obviously देखा कि दो आदमी चॉपर से कूदे चॉपर निकल गया इनके हाथ में कुछ बैग वैग है. उसने सोचा ये स्पेशल फोर्सेस हैं कौन है. हमारे पास आया अब कुछ बोल रहा था वो दरी में विच इज़ अ डायलेक्ट ऑफ फारसी दरी में कुछ बोल रहा था और हमें ऑब्वियसली वी वर नॉट बीइंग एबल टू अंडरस्टैंड दैट एंड आई थॉट कि दिस इज इट बट दिस इज द वे माय एंड इज रिटन. अब मैं ऑल काइंड ऑफ थॉट्स के अच्छा यहाँ मरेंगे तो फिर बॉडी कैसे मिलेगी और ये तो बहुत दूर होगा फ्यूचर ऑल दिस काइंड ऑफ थॉट्स कमिंग एंड द ओनली थिंग दैट आई केप्ट सेइंग एज दिस मैन केम मेनेसिंगली टुवर्ड्स अस यू नो कॉकिंग हिज कलाश्निकोव आई सेट हिंदुस्तान हिंदुस्तान बिकॉज आई न्यू एट दैट पॉइंट टाइम देयर वाज सम वार्मथ बिटवीन द नॉर्दर्न अलायंस एंड इंडियंस आई सेट हिंदुस्तान हिंदुस्तान एंड सडनली ही स्टॉप्ड व्हेन ही अंडरस्टूड व्हाट आई एम सेइंग एंड ही स्माइल्ड एंड ही स्टार्टेड सिंगिंग अ सॉन्ग मेरे सपनों की रानी कब आओगी. That's fantastic. That day I realized Bollywood is very powerful. It saved my life and I decided yaar kahani agar sunani hai to Bollywood mein sunao. And that's how then these experiences actually became the script of my first film Kabul Express. This is loosely based on my experiences as a documentary filmmaker in Afghanistan. To ye kahani humne likh di lekin you know it's easier said than done. Likh to di lekin Kabul Express for those who have seen it usme na gaane the na love story tha. यू नो एक 105 मिनट की एक फिल्म थी. अब उसको बेचे कैसे बॉलीवुड में बिकॉज एट दैट पॉइंट टाइम यू नो आजकल दीज फिल्म्स आर कॉल्ड मल्टीप्लेक्स फिल्म्स अनफॉर्चुनेटली एट दैट पॉइंट देयर वाज ओनली वन मल्टीप्लेक्स इन द होल ऑफ बॉम्बे. सो आई स्टार्टेड द ग्राइंड एंड इट वॉज क्वाइट अ लॉन्ग ग्राइंड दैट इज यू नो आई एम ग्लैड यू नो एवरीबडी हैज दैट बिग स्ट्रगल स्टोरी सो आई ऑल्सो हैव दैट स्ट्रगल स्टोरी विद मी. आई एम landed up in Bombay from Delhi. Acha documentary filmmaker bolo to wo us zamane mein it was almost like a bad word. No dost bolte the ki yaar documentary mat bolna wo log bol sochenge tum sula doge unko kahani suna ke. So which is strange because today if there's any USP that yeah. I have in Bollywood it's my yeah. documentary background. To gaye and we started you know meeting people all kinds of producers who would you know at one point had backed alternative cinema but sadly nobody was ready to put their money where their mouth is and bahut gyan mila ajeeb matlab if you know there's some strange classifications of films that go in Bollywood. I remember going to this one newly opened corporate and maine bola sir main ek film ki script hai mere paas to unhone bola ki acha aapka proposal kya hai mujhe samajh mein nahi aaya kya bol rahe hain. maine kaha sir I propose to make a film. कहता नहीं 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 आपको समझ में नहीं आया प्रपोजल का मतलब कि आपका बजट क्या है 14 डिस्ट्रीब्यूशन टेरिटरीज है उनका रिकवरी मॉडल क्या है और यू नो ऑल काइंड ऑफ थिंग्स दैट अ फर्स्ट टाइम फिल्म मेकर कैन जस्ट नेवर नो एंड आई सेड सर आई हैव अ स्क्रिप्ट अगर आप सुन लें तो ही सर नहीं एक्चुअली क्या है कि मंडे टू फ्राइडे हम प्रपोजल डिस्कस करते हैं सैटरडे को हम स्क्रिप्ट सुनते हैं. तो मैंने कहा मैं सैटरडे को आ जाता हूँ. तो मैं सैटरडे गया स्क्रिप्ट सुनाने के लिए सैटरडे पहुंचे उनको स्क्रिप्ट सुनाई और उनको अच्छी भी लगी. आई मस्ट से हूएवर नरेटेड इट टू दे यूज टू लाइक इट लेकिन दे वर लिटिल हेजिटेंट टू पुट द मनी. तो उन्होंने सुना और बोला कहानी तो यार तुम्हारी अच्छी है लेकिन दो किस्म की फिल्में होती हैं एक होती है प्री फ्राइडे फिल्म एक होती है पोस्ट फ्राइडे फिल्म. कंप्लीटली ब्लैंक फ्रॉम माई साइड. सो इसे देखो प्री फ्राइडे फिल्म जो होती है वो होती है जो रिलीज से पहले हम बेच देते हैं टेबल प्रॉफिट्स बन जाते हैं हमारे फिर वो जो रिलीज होती है फिर जो आगे जो करती है वो प्रॉफिट मिले ना मिले बट वी आर सेफ. और एक होती है पोस्ट फ्राइडे फिल्म जो रिलीज होती है और फिर वर्ड ऑफ माउथ ऑन इट्स ओन स्टीम इट हैज टू जनरेट बिजनेस. और आई सेड तुम्हारी फिल्म पोस्ट फ्राइडे फिल्म है. तो आई सेड सर पोस्ट फ्राइडे फिल्म बना लेते हैं. ही सेड नहीं नहीं यार हमारी कंपनी का चार्टर तो सिर्फ प्री फ्राइडे फिल्म बनाने का है. तो इट वेंट ऑन लाइक दिस एंड एक ही स्टूडियो था जिसके पास मैं नहीं गया होता यशराज स्टूडियो क्योंकि कन्वेंशनल विजडम सेट कि यार यशराज स्टूडियो तो लव स्टोरी बनाता है शिफॉन लव स्टोरीज यू नो ये दे वोंट डू दिस एजी फिल्म सेट इन अफगानिस्तान ड्यूरिंग द वॉर अबाउट टू डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर्स.
Lekin unknown to me, one common friend had taken my script and given it to Aditya Chopra. And one day out of the blue, I get a call from the only studio I never approached, which is Yashraj Films. And this lady says that I'm talking from Yashraj Films and Aditya Chopra wants to meet you. Aditya Chopra, for those who know the Indian film industry, for a long time, everybody thought he's a mythical character. He is not. Yeah. He doesn't look like it. He doesn't meet anyone. Yeah. So, what happened was that Yash Chopra and Aditya Chopra created a concept for people to scare people. So, I said, Aditya Chopra wants to meet me. And in those days, my wife used to be an MTV VJ and there was a show called MTV Bakra. Basically they make a fool out of people. I said ye bakra hai because everybody knew ki ye, her friends were all MTV VJs and especially this friend of ours called Cyrus Brocha. I said ye bakra banane wala hai. So I started pretending like yeah sure and I'm the king of England. Lekin 2 minute ke baad mujhe samajh mein aaya ki ye serious call hai, ye sahi mein Yashraj se lag raha hai. To maine kaha acha theek hai aap bataye kab aana hai mujhe. Unhone time bataya mujhe next day. I went to Yashraj. As I was approaching the gate, I was still expecting Cyrus Brocha and the MTV team to jump out and scream bakra. But they were not there. The gate opened. I went in and the door opened. I met this mythical character called Aditya Chopra standing in front of me, cleaning his glasses. And he said, maine tumhari script padhi hai, mujhe bahut achhi lagi hai. Isko hum kab bana sakte hain? And that's it. Within 3 months, I was in Kabul and I was making my first film. Wow. This itself sounds like a feature film story, It is. Great. And then there was no looking back, huh? I mean, the process of Kabul Express was also a big challenge, because it was almost guerrilla filmmaking at its best, because ek to production setup tha hi nahi. Aditya Chopra ne bhi bola tha, yaar, mere networks hai nahi Kabul mein, tum log ja chuke ho, tum line produce karo. To humne line produce kiya. But har kisam ki cheez, you name it and it was thrown to us. Suicide bombings and death threats from the Taliban and security cover being given to us. And of course, the Afghanistan government had to step in and give us, they gave us security, which was, I remember hum hotel mein the, hume death threats aa gaye the Taliban se, that they didn't obviously want this film to be made because I think they didn't want the message going out that everything is, back to normal and it's everything is so good ki Bollywood bhi matlab picture bana raha hai yahan. So threats aaye and we went to the embassy and the ambassador told us that these got these credible threats and we went to the government and they said nahi, we'll give you protection. And we were in our hotel and finally the Minister of Security came and this was almost like I'd almost decided I'll go back because it was a dangerous situation. And he said ki lekin agar kal aap Bombay wapas chale jayenge to ye this will be a defeat for Afghanistan. Ab maine kaha yaar this emotional baggage is something that I don't need right now because I need to look after my crew. But he said main aapko kal security bhejunga. And we were living in a hotel. In those days the Kabul hotels were not 3-star, 4-star, 5-star according to luxury. They were 3-star and 5-star according to security. So we were in a 5-star because I had a rocket proof wall and a shell proof bunker and all that. And the next day 60 armed commandos came to our hotel. And when I say armed, I mean armed by Afghan standards. And we used to be shooting only up in the mountains, so sirf four-wheel drive se ja sakte the. So our motorcade used to be about 35 SUVs with like gun barrels sticking out of each window. And ran for a whole like a mile long. That's how we ended up making Kabul Express. See, ye mujhe bataye, main to sunta hu ki Hindustan se actors ko Pakistan lana mushkil hota hai. Aap unko Afghanistan le kaise gaye? Razi kaise kiya? Nahin, main actor to yahan ke the, Pakistan ke. Salman saab yahan se the, lekin Abraham. John and Arshad. I must say, I have to thank John Abraham, Arshad Warsi, and of course Salman Shahid saab from Lahore, kyunki I can't think of too many actors who would have stood their ground in the face of those death threats. It was really nerve-wracking. Us time suicide bombings 3 lagatar Kabul mein hue, kuch kidnappings ho gaye the, a couple of Indian engineers. Aur us pure mahol mein ye death threats aaye, any other actor would have run away. But John, Arshad and Salman saab really stood their ground and I really in a way owe my career to them. Because they stood by me like a rock and made sure that I completed my first film. Excellent, excellent. Ek aur cheez main shayad koi taaliyan baja rahe hain aapki is mehnat pe bhi. Thank you. Main ek aur cheez bahut notice kar raha tha ki aapki filmon mein bahut bade bade actors hote hain. Salman Khan hote hain, Katrina Kaif hoti hain,
कम से कम ले लेते तो आप सैफ अली खान को ले लेते हैं, फिर आप कहते हैं कि चलो जी साइड रोल के लिए किसको लें, तो आप यू नो मैं गैन में नाम नहीं लेना चाहता, जितने बड़े बड़े नाम आप लेते हैं जिनका नाम लेते हुए भी मैं डरता हूँ, तो मुझे ये बताइए कि ये इज दिस लाइक अ मार्केटिंग टेक्निक के बड़े नाम होंगे तो मार्केट अच्छी होगी, व्हाई डू यू ऑलवेज गो फॉर सच बिग नेम्स? नहीं, यू नो ऑनेस्टली इट वॉज एन ऑर्गेनिक ग्रोथ. काबुल एक्सप्रेस बनाई, हाँ आई मीन जॉन एंड अर्शद बिग स्टार्स एंड आई गेस फॉर अ फिल्म लाइक काबुल एक्सप्रेस दे वर बिग स्टार्स, लेकिन मैं उनके पास गया, मैंने कहानी सुनाई, अर्शद को जॉन को दोनों को बहुत पसंद आई, दे सेड कि जब भी तुम्हारे पास प्रोड्यूसर होगा हम ये करेंगे फिल्म, एंड व्हेन यशराज केम ऑन बोर्ड यू नो वी वेंट अहेड एंड वी डिड द फिल्म. फिर उसके बाद एक फिल्म न्यूयॉर्क बनाई हमने, उस टाइम यू नो आदि ने बोला है तुमने काबुल एक्सप्रेस बनाई, और मैं बिल्कुल ही एक ए पॉलिटिकल पर्सन हूँ, लेकिन काबुल एक्सप्रेस में जब भी मुझे पॉलिटिक्स समझने थे तुमने मुझे समझा दिया था उस फिल्म में, तो इसको थोड़ा और मेन स्ट्रीम क्यों नहीं कर देते हैं, और कमर्शियल क्यों नहीं कर देते हैं. तो न्यूयॉर्क जो कि एक्चुअली बहुत ही हार्ड पॉलिटिकल फिल्म थी, प्रॉब्ली वन ऑफ द माई मोस्ट पॉलिटिकल फिल्म्स, उसका बैकड्रॉप था पोस्ट 9/11 इलीगल डिटेंशन दैट वर टेकिंग प्लेस इन न्यूयॉर्क, तो उसके बैकड्रॉप पे हमने एक फिल्म बनाई तीन दोस्तों की, तो आदि ने बोला इसको थोड़ा और मेन स्ट्रीम स्टाइल में बनाओ, सो वी गॉट यू नो जॉन कटरीना इरफान खान एंड नील नितिन मुकेश, वो सरप्राइजिंग हिट हुई उस टाइम पे. एक्चुअली व्हेन आई बिगैन मेकिंग फिल्म्स, तो एक एज अ सेट कन्वेंशनल विजडम ये कहता था कि पॉलिटिक्स मत डालो अपनी फिल्म में, कि लोग पॉलिटिक्स से बोर हो जाते हैं और देखना नहीं चाहते, लेकिन मुझे अब यकीन है कि आप पॉलिटिक्स डाल सकते हैं एज लॉन्ग एज योर ऑडियंस यू नो कनेक्ट्स विद योर कैरेक्टर्स, फिर दे आर रेडी टू फॉलो यू इनटू एनी वर्ल्ड. तो वहाँ से फिर उन्होंने बोला कि एक बड़ी फिल्म बनाते हैं, एक सुपरस्टार फिल्म बनाते हैं, और वो फिल्म एक हमने लिखी, एक था टाइगर. नॉट टू मेनी पीपल नो एक्चुअली एक था टाइगर फर्स्ट शाहरुख को ऑफर करी थी हमने, बट ही वॉज बिजी और एट दैट पॉइंट नॉट रियली रेडी टू डू दैट फिल्म, सो आई री रोट इट, और हमने सलमान को वो ऑफर करी, एंड सलमान यू नो लव्ड द आइडिया एंड ही केम ऑन बोर्ड. तो आई थिंक वो इट्स जस्ट वाज अ ऑर्गेनिक थिंग, इट वाजंट रियली कॉन्शियसली कि आई वांट टू कीप ग्रोइंग बिगर एंड बिगर इन टर्म्स ऑफ माय स्टार्स. और सलमान के साथ एक बार जब काम किया तो शुरू में तो बहुत टसल हुआ, क्योंकि सलमान और मेरी सेंसिबिलिटीज बिल्कुल ही अलग अलग वर्ल्ड से थी. सलमान वॉज दिस अनडिस्प्यूटेड सुपरस्टार फॉर द पास्ट 20 ईयर्स, देन मैंने दो फिल्में बनाई थी तब तक, एंड मैं डॉक्यूमेंट्री से आता था, वो यू नो ही वॉज ऑलवेज इन लार्जर देन लाइफ लाउड यू नो मेन स्ट्रीम सिनेमा, तो शुरू में तो हमारे सेंसिबिलिटीज बहुत क्लैश हुए, लड़ते रहते थे हम पूरा दिन रोज, डबलिन में का हमारा शेड्यूल था, बहुत आर्ग्यूमेंट्स होते थे, लेकिन धीरे धीरे इन द कोर्स ऑफ एक था टाइगर आई थिंक वी स्टार्टेड अंडरस्टैंडिंग ईच अदर, और एक था टाइगर अल्टीमेटली सक्सेसफुल भी रही बहुत ज़्यादा, तो आई थिंक वो भी एक रहा कि एक यू नो देयर सम मेरिट इन, मैं उनसे कुछ लेता था वो मुझसे कुछ लेते थे, एंड एक था टाइगर के प्रोसेस के वजह से बनी बजरंगी भाईजान, क्योंकि उस पूरे प्रोसेस में मैंने समझा कि मुझे समझ में आया कि कुछ चीज़ें हैं जो सलमान बहुत स्ट्रांगली बिलीव करते हैं किन चीज़ों में, और वंस ही हैज़ कॉन्फिडेंस इन यू देन ही विल आल्सो बी रेडी टू गो इनटू एनी जोन. अब दैट्स हाउ आई टुक बजरंगी भाईजान टू हिम, बिकॉज मुझे पता था बजरंगी भाईजान के जो पॉलिटिक्स हैं उसमें सलमान बहुत स्ट्रांगली बिलीव करते हैं. वन, ही बिलीव वेरी स्ट्रांगली इन द सेक्युलर फैब्रिक ऑफ इंडिया. टू, ही बिलीव वेरी स्ट्रांगली अबाउट फ्रेंडशिप बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान. एंड कैरेक्टर बिल्कुल ही अलग था. मैंने उनको ये बोला था आप पिछले 9 साल से जो फिल्में बना रहे हैं आप यू नो एक सीन में 50 लोगों को पीटते हैं, इसमें आप पीटेंगे नहीं, इसमें आप सिर्फ पिटेंगे. बट येट ही सेड यस यू नो इन लिटरली इन अ 5-minute नरेशन, एंड आई थिंक हियर व्हाट वी मैनेज टू डू इज वी सेड कि या तो हमारे सेंसिबिलिटीज जो अलग अलग हैं वो क्लैश करें या वो ब्लेंड करें. आई थिंक बजरंगी में बेसिकली वही हुआ, जो मेरी सेंसिबिलिटी और सलमान की सेंसिबिलिटी वो ब्लेंड कर गई, सो वी हैड बेस्ट ऑफ बोथ द वर्ल्ड्स. एक रियलिज्म भी था स्टोरी टेलिंग में और कैरेक्टर्स में और लॉजिक में, और एट द सेम टाइम एक लार्जर देन लाइफ स्टोरी टेलिंग थी. एक यूटोपियन वर्ल्ड था जिसमें पॉलिटिक्स नहीं है, लेकिन दो शख्स हैं, एक बजरंगी हैं पुरानी दिल्ली से, एक चांद नवाब साहब है जो यहाँ बैठे हुए हैं पाकिस्तान से, तो आई एम रियली हैप्पी चांद नवाब साहब इज हियर, द फर्स्ट टाइम आई एम मीटिंग हिम. मैंने इनके पूरे YouTube वीडियो को प्लेजराइज किया अपनी फिल्म में, इट इज द हाई पॉइंट ऑफ द फिल्म. बट छह
6 साल पहले जब मैंने आपका वीडियो देखा था मैं हंस हंस के गिर गया था कुर्सी से. मुझे उस टाइम मैंने बोला था कि कभी ना कभी ये सीन मैं अपनी फिल्म में जरूर डालूंगा. दैट्स हाउ इट ऑल बिगैन. सो दैट्स हाउ बजरंगी भाईजान बिगैन. यू नो इट वाज इन अ वे टू सेंसिबिलिटीज कमिंग टुगेदर. एक्सेलेंट. सो ये जो आपने जिस तरह बात की स्टार्स की, हमारा इशू थोड़ा फर्क है इस वक्त पाकिस्तान में. हमें जब फिल्म में बड़े स्टार्स की ज़रूरत होती है तो हम 4-6 ब्रांड्स उठा के ले आते हैं क्योंकि इस वक्त हमारे वही स्टार्स हैं. जोक्स असाइड, इस पे मैं बात करना चाहूँगा क्योंकि वी वुड प्रॉब्ली गेट टू लर्न समथिंग फ्रॉम यू कि इस वक्त हम शुरुआत कर रहे हैं. आपको मालूम है हमारे पास बहुत लिमिटेड स्क्रीन्स हैं. वी ओनली हैव अबाउट 100 स्क्रीन्स इन दिस कंट्री. सो एंड यू एज अ फिल्म मेकर, आई एम श्योर यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट काइंड ऑफ अ टॉर्चर इट मस्ट बी इन ऑर्डर टू, वो जो मुर्गी और अंडे का कंसर्न है कि जी क्या पहले आए. क्योंकि जब अच्छी फिल्म बनाने जाओ तो बजट चाहिए इन टर्म्स ऑफ एडिंग अ बिट ऑफ दैट प्रोडक्शन वैल्यू. जिसको मेरी बराबर में ही अगर आपकी फिल्म लगी हो तो मुझे कौन, मेरे पर तो थूकने भी नहीं आएगा कोई. सो ऐसे में हम प्रोडक्शन वैल्यू डालना चाहते हैं, वो डालने की कोशिश करते हैं तो फिर पैसे नहीं है क्योंकि जाहिर है 100 सिनेमा स्क्रीन से कितना कमा लेंगे आप खुद समझ सकते हैं. सो बहुत लिमिटेड हैं हम अपने रिसोर्सेज में इस वक्त, बट स्ट्रगल कर रहे हैं. अब उस स्ट्रगल में एक तरीका जो हमें समझ आता है वो होता है कि हम इन मार्केटर्स के पास जाते हैं और हमसे कहते हैं कि जी आप अपनी ब्रांड प्लेसमेंट अगर करें हमारी फिल्म में और उसके बाद हमें कुछ पैसे दे दें. अब इनके लिए भी नई चीज़ है, जैसे हमारे लिए फिल्म नई चीज़ है, तो वो उनको नया नया लगता है. अच्छा ये 2.5 घंटे का ऐड बनने जा रहा है हमारा, तो कहते ठीक है जी बता दें कि किस तरह से ऐड किस तरह चलेगा 2.5 घंटे. तो फिर हम सोचते हैं कि हम गलत हैं फिर दोबारा से. Did you guys go through all of this at any point in time in India? Did you also face such difficulties? Or aap logon ne brand nahi wo abhi bhi hai. I think sorry to say, lekin I think mujhe marketing log वैसे भी I think थोड़े greedy होते हैं. तो even in a Salman Khan film वो मेरे पीछे रहते हैं कि यार ये brand डाल दो, ये brand डाल दो, ये brand डाल दो. और मेरी लड़ाई चलती रहती है हमेशा कि मैं नहीं डालूंगा brand, मुझे नहीं चाहिए brand. तब भी कुछ आ जाते हैं. बजरंगी में भी मैंने बहुत मतलब कोने में चिपका रखा है, लेकिन एक दो ब्रांड्स हैं. नहीं, दिस इज़ अ कॉन्स्टेंट स्ट्रगल, बट दिस इज इट्स अ वेरी फाइन बैलेंस. बिकॉज क्या होता है कि आप ज़्यादा कर दें तो ऑडियंस को आई थिंक लगता है कि ये झूठ है, मतलब ये सेल आउट बन जाते हैं, डिसऑनेस्ट है. और यू राइट, अगर एक बजट की प्रॉब्लम है तो ऑब्वियसली यू डू नीड सपोर्ट फ्रॉम कॉर्पोरेट. सो दिस इज समथिंग दैट्स हैपनिंग इवन विद अस. बट यू नो स्क्रीन स्पेस ये बहुत बड़ा मुद्दा है. ये आप कह रहे हैं यहाँ पे सिर्फ करीब 100 स्क्रीन्स हैं, विच इज़ एन इशू फॉर अस ऑल्सो, क्योंकि हम चाहते हैं हम पाकिस्तान में और रिलीज़ कर पाएँ. यू नो ऑनेस्टली अगर स्क्रीन्स बढ़ जाएँ पाकिस्तान में, पाकिस्तान हैज़ द पोटेंशियल ऑफ बीइंग द बिगेस्ट टेरिटरी फॉर इंडिया, वे बिगर देन आर राइट नाउ विच वॉट इज़ आर बिगेस्ट टेरिटरी विच इज़ बॉम्बे एंड गुजरात. बिकॉज वी नो पीपल हियर लव आर सिनेमा एंड यू नो इफ यू कैन गेट अ पेनिट्रेशन ऑफ स्क्रीन्स इट वुड बी अ ह्यूज मार्केट. Having said that, in India, even with 5,000 screens, हमें अभी महसूस हो रहा है कि ये screens कम हैं. क्योंकि take the example of बजरंगी भाईजान. It's बजरंगी भाईजान is the most watched film in theaters in the last 20 years in India. Yet only 3% of the Indian population has seen it in theaters. Wow. So which goes to show कि हमारा penetration ही नहीं है. इमेजिन अगर हम 20% भी एक्सेस कर पाएँ अपने हमारे ऑडियंसिस को, लुक एट द रिकवरी दैट वी वुड गेट. अमेरिका विच इज़ अ क्वार्टर ऑफ आर पॉपुलेशन हैज़ 35,000 स्क्रीन्स कंपेयर टू इंडिया विच इज़ ओनली 5,000. चाइना हैज़ 25,000 स्क्रीन्स विद ऑलमोस्ट यू नो द चाइनीज वे दे एडिंग 2,000 स्क्रीन्स अ ईयर और 3,000 स्क्रीन्स अ ईयर. सो That I think is very important because even for I think Pakistan, because ultimately I think an industry becomes independent of you know depending on bringing in brands or foreign funding or you know looking for sources of funding once the audience begins to support that cinema. Because right. I think the greatest advantage of Indian cinema Bollywood is ki hamari audience hame itni support karti hai ki hame bahar jane ki zarurat nahi hoti. Hum log isliye festivals nahi jate hain zyada tar, hum log isliye bahar ki funding nahi lete hain, hamari khud ki market support karti hai. Lekin ye jo aapne question pucha about you know placement of products, it's a constant struggle. It's okay. A constant struggle. Yeah. Even when we have big budgets, it's a constant struggle. But over the period, do you think that in India, now brands have started to understand the sensitivity of it, or you yes. still...
डेफिनेटली व्हाट इज गुड इज दैट ब्रांड्स हैव बिगन टू अंडरस्टैंड दैट आप अगर ब्लेटेंटली एक वल्गर तरीके से ब्रांड डाल देंगे तो वो काउंटर प्रोडक्टिव हो जाएगा, ना फिल्म के लिए काम करेगा ना प्रोडक्ट के लिए काम करेगा. बिकॉज़ आई थिंक क्रेडिबिलिटी बिल्कुल जीरो हो जाएगी. गुस्सा आ जाता है कि यार हम दे रहे हैं 300 रुपए 400 रुपए आपकी पिक्चर देखने के लिए, आप क्यों ये जी वो नहीं समझते, वो समझते हैं कि आप इस लालची हो रहे हैं, आपको पैसे पैसे चाहिए. और एक रिक्वेस्ट ये है कि आइंदा 5000 स्क्रीन कहने से पहले पाकिस्तानी के सामने ओनली ना लगाइएगा, बहुत दर्द होता है. ठीक है जी. अच्छा, ये एक और सवाल मैं आपसे इसी से रिलेटेड पूछना चाह रहा हूँ कि पिछले दिनों हमारे पास बड़ा खुश हुए, हमने सेलिब्रेट किया, इंडिया में ट्रेंड था पाकिस्तानी म्यूजिशंस के साथ काम करने का. राहत फ़तेह अली ख़ान साहब शफकत गए वहाँ पे, आतिफ के गाने बड़े मशहूर हुए, जेब बंगश ने म्यूज़िक किया. फिर उसके बाद ट्रेंड चेंज हुआ और फिर वहाँ पे पाकिस्तानी एक्टर्स ने काम करना शुरू किया और उनकी बेसिकली शमूलियत फिल्मों में हमने नोटिस करना शुरू की और म्यूज़िक पे रुझान कम हो गया. What is this? Is this also some sort of a marketing technique which initially was exciting and then you needed to change the flavor and or what? How do you see this? देख, म्यूज़िक तो आई थिंक काफ़ी अरसे से काफ़ी म्यूज़िक का जो टैलेंट है वो इंडिया आ रहा है, अभी भी है आई थिंक. अब कम हो गया है, राहत के गाने कम हो गए हैं, शफकत बहुत कम हो गए हैं, आतिफ आई थिंक एक तो बहुत ज़्यादा सिंगर्स भी हैं इंडिया में, नए नए भी आ रहे हैं. और मैंने एक देखा क्योंकि मैं प्रीतम के साथ या यू नो शंकर एहसान लॉ इन सब से बात करता हूँ, एक ट्रेंड शुरू हो गया कि जब 2 या 3 साल कोई सक्सेसफुली गाता है तो उनके दिमाग में हो जाता है यार अब ये स्टेल हो गए. Right. मुझे आज तक समझ में नहीं आई बात, लेकिन right. वो आई थिंक दे बिलीव दैट. सो वो क्या करते थे, ऑलवेज अ हंट फॉर द न्यू वॉइस, कि अब कोई नई आवाज़ हो, कोई नई नया एक किसी का एक अंदाज़ हो. तो इसलिए हो सकता है कि अब जो एस्टैब्लिश्ड लोग हैं, जो सिंगर्स हैं, उनको थोड़ा कम यूज़ कर रहे हैं. okay. लेकिन एट द सेम टाइम अगर नया टैलेंट आएगा पाकिस्तान से, तो आई एम श्योर यू नो दे विल बी मोर देन वेलकम. बिकॉज आई थिंक व्हेन इट कम्स टू म्यूज़िक एंड कॉन्ट्रीब्यूशन टू म्यूज़िक इन इंडियन फिल्म, पाकिस्तान हैज़ हैड अ ह्यूज रोल. वी हैड brilliant songs coming from Pakistan over the years. Right. In terms of actors, you're right. Definitely, aaj ek excitement hai in Indian directors and producers for Pakistani actors. I think one of the reasons was Zindagi Channel, jiski wajah se एक बहुत एक शोकेस मिला जहाँ पे आप टीवी चैनल पे पाकिस्तानी एक्टर्स को देख सकते थे. आई थिंक फुआद इज़ अ प्राइम एग्जांपल ऑफ दैट. वो जिंदगी चैनल पे उनके जो ड्रामा थे वो बहुत पॉपुलर हुए, इंडिया में लोगों ने देखे, आज वो बॉलीवुड में बहुत सक्सेसफुल हैं. माहिरा खान अब एक रईस में आ रही हैं. अब रिसेंटली एक फिल्म थी विच अनफॉर्चुनेटली डिडंट डू वेरी वेल, बट वो उसमें मावरा जी थी. तो एक डेफिनेटली मुझे एंड लॉट्स ऑफ अदर पीपल आई नो देर आर सम अदर एक्टर्स, ड्रामा एक्टर्स एंड मॉडल्स, सादिया एक हैं, उनको आई नो समबडी इज़ कंसिडरिंग देम फॉर अ बिग फिल्म. देर डेफिनेटली यू नो एक्साइटमेंट फॉर एक्टर्स इन इंडिया फ्रॉम पाकिस्तान. डज दिस एक्साइटमेंट मीन समथिंग बियॉन्ड जस्ट विजुअल, जैसे कहना चाहिए मुंह का मजा तब्दील करने की वाली बात है सर, या इसमें कुछ मार्केटिंग की भी कुछ नहीं? आई थिंक मार्केटिंग नहीं, आई थिंक इट्स जस्ट एक्साइटमेंट कि नया टैलेंट है, एक नया किसी का अंदाज है, दे आर वर्किंग वेल. यू नो आई डोंट थिंक इट हैज, दैट्स वन थिंग अबाउट द फिल्म इंडस्ट्री. आई थिंक यू नो अल्टीमेटली जब पर्दे पे आते हैं सब भूल जाते हैं ये कौन है, कहाँ से हैं, इनका क्या बैकग्राउंड है. दे जस्ट एक्टर्स दैट पीपल लाइक टू इन्जॉय. सो आई थिंक दैट शुड, दैट इज समथिंग दैट आई थिंक बोथ इंडस्ट्रीज शुड वर्क टूवर्ड. जितना ज़्यादा हम collaborate और co-productions कर सकेंगे, दिस always be better for both our industries and for the country, because you know at the end of the day films is very powerful medium in India. So I think अगर films में हम ज़्यादा collaborate कर सकते हैं, it'll really be very good for both the industries. No, that sounds great. मुझे ये बताइए कि अभी इसी बात पे आपने जैसे खुद भी कहा, आपको मालूम है माशाल्लाह पाकिस्तान में आपकी सारी फिल्में देखी जाती हैं, बहुत पसंद की जाती हैं. How do you feel, why do you think Pakistani films are not seen in India or they don't get to release in India? I think abhi recent in the past 4-5 years there have been some serious attempts to release Pakistani films in India. Usse pehle, you're right, I think wo radar pe hi nahi thi. Right. I think distributors ko lagta tha ki you know they might not work, but kuch aayi, I remember which did commercially well also. Lekin problem kya hai ki distributors at the end of the day only see the bottom line.
तो उनको क्या है कि वो अगर एक दो बार रिलीज करेंगे इफ दे डोंट सी मनी बीइंग मेड देन वेदर द फिल्म इज फ्रॉम पाकिस्तान फ्रॉम इंडिया फ्रॉम कोरिया दे डोंट केयर दे विल रिमूव इट इवन इंडियन फिल्म्स टुडे इट्स अ वेरी क्राउडेड मार्केट हम लोग आप जानते हैं बॉलीवुड अलोन आई मीन इंडिया तो एक साल में 700 फिल्में बनाता है लेकिन बॉलीवुड अलोन मेक्स अबाउट 250 फिल्म्स इन ईयर तो आप सोच सकते हैं इट्स अबाउट 4 फिल्म्स एन एवरेज ऑफ 4 फिल्म्स अ वीक तो देयर इज ऑलवेज अ स्ट्रगल फॉर डेट्स देयर इज ऑलवेज अ स्ट्रगल फॉर रिलीज मतलब अगर सलमान शाहरुख या आमिर की कोई फिल्म आ रही है तो वैसे भी एक हफ्ता पहले एक हफ्ते बाद कोई नहीं आता है तो वो भी फिर यू नो रिड्यूसेस द नंबर ऑफ वीक्स तो इट्स अ वेरी क्राउडेड मार्केट एंड दे विल हैव टू बी एज आई सेड यू नो रियली कॉन्सेंट्रेटेड एफर्ट टू बी एबल टू मेक अ क्रिएटिव पोजिशन एंड आई थिंक इफ इट्स डन इन द फॉर्म ऑफ को प्रोडक्शन विल बी मच मोर हेल्पफुल एंड ऑनेस्टली आई फील यू नो दैट विल ऑल्सो हेल्प इन टर्म्स ऑफ जस्ट द रिलेशनशिप बिटवीन द टू कंट्रीज बिकॉज जितना पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट होगा जितना पीपल टू पीपल इंट्रैक्शन होगा उतना हम पॉलिटिक्स को आइसोलेट करेंगे बिकॉज अनफॉर्चुनेटली हमारे पॉलिटिक्स चलते ही रहेंगे और पॉलिटिक्स की वजह से हमारी मीडियाज जो एक दूसरे पे फीड ऑफ करके यू नो दे क्रिएट दिस फ्रेंजी अमंग्स पीपल वो भी चलता रहेगा लेकिन अगर एक जेन्युइन कोलैबोरेशन हो जाए एज आई सेड यू नो चांद नवाब मीट्स बजरंगी देयर विल ऑलवेज बी अ फीलिंग ऑफ वार्मथ देयर विल ऑलवेज बी अ फीलिंग ऑफ यू नो लेट्स डू मोर ऑफ दिस टुगेदर राइट सो डू यू थिंक यू डिड यू Did you ever consider this, any such collaboration? Did you try to? To be honest, मैंने सोचा था बजरंगी के time की मैं can will I be able to shoot in Pakistan और preliminary हमने थोड़ा सा inquire भी किया था but you know how it is at the end of the day politics comes into it you know you suddenly realize that there might be an issue with visas for either like a Pakistani crew coming to India will face the same problem and trying to come here will face the same problem so then what happens is that ultimately commerce takes over you know the producer says yaar kyun adventure kar rahe ho film banao you know let's just be safe so that's what I said if conditions were where you know we could actually have co-productions and people could cross the border and shoot in each other's countries and you know get talent from each other's pool of talent that would really be a move forward okay चलिए जी अब आपने बात की है पीपल टू पीपल की और फिर बात आई है बजरंगी की तो उस पर तो ज़रा डिटेल में बात होनी चाहिए बजरंगी भाईजान एक फिनोमेना हाँ इस पर तो अलग से एक तालियां होनी चाहिए थैंक यू सो मच ये थोड़ा बताएं कैसे हुआ क्या हुआ ये ख्याल कैसे आया ये तो बहुत बड़ी टास्क नहीं थी कि हिंदुस्तान पाकिस्तान पर एक फिल्म इस तरह से बना दी जाए जी यू नो जैसे मैंने बताया कि टाइगर में पहले तो सलमान और मैं लड़ते ही रहते थे फिर धीरे धीरे वी बिकेम क्लोज फ्रेंड्स और हम लोग चीज़ें डिस्कस करते थे और उस दौरान मुझे समझ में आया कि सलमान कुछ चीज़ों के बारे में बहुत स्ट्रांगली फील करते हैं लेकिन ये कभी उन्होंने करेक्ट प्लेटफॉर्म पे आर्टिकुलेट नहीं किया है सबसे पावरफुल प्लेटफॉर्म है हिंदी फिल्म्स का उसमें वो सुपरस्टार हैं तो उनके खुद के जो पॉलिटिक्स हैं वो उन्होंने प्रॉपरली आर्टिकुलेट नहीं कर रहे हैं फिल्में तो वहाँ से मुझे आइडिया आया कि क्यों नहीं ऐसी एक हम फिल्म बनाएं जिसमें व्हाट वी फील स्ट्रांगली अबाउट बोथ ऑफ अस फील वेरी स्ट्रांगली अबाउट कैन बी आर्टिकुलेटेड एंड देन देयर इज दिस राइटर फ्रॉम साउथ इंडिया मिस्टर विजेंद्र प्रसाद उनके साथ बातचीत चली उनसे एक आइडिया आया वहाँ से हमने डिवेलप किया कैरेक्टर्स यू नो चांद नवाब का वीडियो देखा वहाँ से मैंने डिवेलप किया उनका कैरेक्टर हिज यू नो बजरंगी इज ग्रेटेस्ट एलाय एंड वी रियलाइज कि इफ़ वी क्रिएट अ वर्ल्ड आई नो यू नो जो बजरंगी भाईजान का वर्ल्ड है वो यूटोपियन वर्ल्ड है वो मुझे भी मालूम है कि अब यू नो आप अगर बार्ड वायर के नीचे खोद के चले जाएंगे तो आपको गोली मार देंगे या तो BSF मार देगी या यहाँ के रेंजर्स मार देंगे यू कैन नॉट डू इट लेकिन मैंने कहा क्यों नहीं एक यूटोपियन वर्ल्ड बना लेते हैं जिसमें ये चीज़ें चल रही हैं जिसमें ये चीज़ें हो सकती हैं जस्ट बाय द शेयर डिटर्मिनेशन ऑफ दिस मैन एंड दिस नाइविटी ऑफ दिस मैन हु बिलीव्स कि ये चीज़ें हो सकती हैं एंड That's how we started. हमने सोचा कि ये कहानी लिखते हैं आई थिंक एज अ सिनेमैटिक टूल द मास्टर स्ट्रोक वॉज ब्रिंगिंग इन लिटिल शाहिदा मुन्नी जो 6 साल की यू नो दैट ब्यूटिफुल लिटिल गर्ल वी फाउंड एंड यू नो अ गर्ल हु कैनॉट स्पीक कैनॉट कम्युनिकेट एंड एज अ सिनेमैटिक टूल दैट बिकेम एक्चुअली वॉट रियली मूव्ड द होल फिल्म यू नो इट्स बिकॉज इन माई फिल्म You know, if you look back at the 4-5 films, there's always this exploration of the definition of an enemy. Ki, why is a person an enemy? Is person an enemy just because you've been told that across the line lies the enemy? Or have you actually
faced something that would make you believe that this person is an enemy. So in Bajrangi Bhaijaan, it's that. It's he brings this little girl home who looks, you know, like a fairy. And, then one day he realizes, oh, she's from across that line. And all his life, he's grown up thinking that people from across the line are enemy. But he can't understand, how can this person be the enemy? Mm-hmm. You know? Right. So just exploring that. Coming from the Bajrang Dal, coming from a right-wing background, which we have in India, an extremist position in India, it was very interesting for me to sort of explore how that person would react when it ultimately comes down to human emotions and actually, you know, in the journey that he's undergoing in Pakistan, he realizes how wrong his ideology was. So I think that as a story, it moved me, it moved Salman, and he said, let's just go ahead and do it. Excellent. आपको पता है ना कि हमारे पाकिस्तान में भी एक बजरंगी भाईजान है एक यहाँ एक खातून है जिनका नाम है बिल्कीस ईदी हाँ ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स और उन्होंने बिल्कुल कुछ ऐसा ही किया उन्होंने 15 साल एक हिंदुस्तानी बच्ची को यहाँ रखा और वापस माशाल्लाह That's a great story. In fact, मुझे याद है, I think it was a week after the release of Bajrangi Bhaijaan, और मुझे एक phone call आया NDTV से, which is one of the leading news channels of India. तो बरखा एक वहाँ news anchor हैं जो मेरे साथ college में भी थी. तो बरखा का phone आया और उन्होंने मुझे बोला कि गीता को तुम जानते हो? मैं कहा कौन गीता? She said, नहीं यार एक कहानी आई है वहाँ from Pakistan and it's uncannily similar to बजरंगी भाईजान I said, क्या कहानी है? She said, वो एक लड़की है जो she cannot speak और वो border के उस पार वो खो गई थी and she's with this foundation. I said, नहीं यार मैं it's surprising कि हमारे तो research में भी नहीं आई ये कहानी. And then we got to know the details और of course दोनों तरफ के media ने फिर उस story को highlight किया और वो हमने फिर एक face to face भी किया you know Salman and me with Geeta and with the people from the ED Foundation. And उस time भी मुझसे press ये पूछ रही थी because I think it had become you know the film was doing well so they kept trying कि गीता को उनके बजरंगी भाईजान कब मिलेंगे and I used to say लेकिन गीता को तो बजरंगी भाईजान मिल चुके हैं वो जहाँ पे हैं वो बजरंगी भाईजान ही है the way they were looking after that girl you know for the last 14 years this ED Foundation they'd built a temple for her it was heartwarming to see such a positive story. It was amazing. Honestly, एक मुझे याद है जो बात मैं नहीं भूलूँगा कभी सलमान जब आए थे टेलीविज़न पे और उन्होंने गीता से बात की थी तो उन्होंने कहा कि गीता अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं वापस ना आता मैं पाकिस्तान में ही रह जाता उनके साथ जिन लोगों ने आपका इतना ख्याल 15 साल रखा है that's fantastic and I really hope कि इसी तरह बहुत सारे और लोग उठें हमारे मुल्कों से और एक दूसरे को करीब लाएं एक दूसरे But that was really, truly, that was one point I remember where it was a true collaboration between the media, the governments. Surely. You know, and I was completely overwhelmed क्योंकि हम लोग जैसे हमने कहा हम लोग कहते हैं कि हाँ हमारी फिल्म्स जो हैं लोगों को इन्फ्लुएंस करती हैं लेकिन actually फिल्म से किसी की ज़िंदगी बदल चुक सकती है वो हमारे सामने हुआ that film could actually change the life of Geeta and किस तरीके से the media from both countries you know worked together on it the governments Work together. उसको गीता को जिस तरीके से वो she landed in New Delhi, it was the arrival of like you know the way prime ministers and presidents arrived. The whole you know government machinery was there. The media was there. It was going live on television on every channel. It's really heartwarming to see that. I really hope that Geeta is well there now and taken good care of because we never heard later on whatever happened. जी जी she's you know unfortunately. They still haven't located her biological parents. That's unfortunate. Okay. But she is being looked after. I hope she's being looked after as well as she was being looked after here. Inshallah. So, ye Bajrangi Bhaijaan aayi, usne sare record tod diye, dunya mein dhoom macha di, hazaron awards mile, karodon, shayad usse bhi kahin zyada paise mile. Ye sab hua, itna daad mili, aur phir phantom bana di. Ye kya? You know, I'm glad you said that because I think Phantom is like an elephant standing in the room and nobody's mentioning it. And we must face it up. You know, I think that's also a misrepresented film and a large part of it also is because of the wrong marketing. Mere liye, what I believe very strongly and this is something I feel is one of the main problems of not, you know, the people from India and Pakistan not being able to progress forward is that we tend to see each other as one amorphous mass. हम लोग एक दूसरे को we are not being able to see each other कि हर मुल्क में कुछ elements हैं जो negative हैं कुछ positive हैं और हर एक के
एक्शंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी सब पे नहीं होनी चाहिए. राइट. तो फॉर मी, बिकॉज आई एम वेरी क्लियर इन माई माइंड कि यू नो देर आर सम गुड पार्ट्स, देर आर सम बैड पार्ट्स, एंड इफ वन इज क्रिटिसाइजिंग अ बैड पार्ट, आई डोंट सी इट एज अ क्रिटिसिज्म ऑफ द होल कंट्री. आई नेवर सी इट, आई नेवर व्यू इट लाइक दैट. बट अनफॉर्चुनेटली आई थिंक दैट इज द वे द वर्ल्ड थिंक्स, एंड दैट्स व्हाई इट स्टार्टेड यू नो गेटिंग परसीव्ड इन अ सर्टन वे. That this is going completely, you know, opposite to say what you were saying in Bajrangi Bhaijaan. But you know, honestly, both films come from the same mind. Both films come from the same ideology. And I feel very strongly about the fact that you know, whenever elements, and this is from both sides of the border, whenever elements create a certain situation, and those situation then that is picked up by the media, and that never allows. The people in the two countries to be able to then have a sense of warmth and goodwill, because itna hysteria create ho jata hai. And that is why I feel if these elements are eliminated from our world, right, that is the only way we'll be able to really move forward and there can be true friendship. And I think I really feel that the people in the in the two countries, from India and Pakistan, need to be able to see each other as countries made up of different elements, different sets of people, and should not hold, you know, the whole country responsible for the actions of one element. Right. But do you think that India and Pakistan both, people in our countries are intellectually ready to actually start looking into that depth and detail? I honestly feel that intellectually, yes, they're ready. But I have a feeling, and I hate to say this in front of so many, you know, media cameras, I feel the media on both sides of the border plays a very negative role. Yeah. I've seen the kind of... So that's what I mean. Yeah. So, but and that is what is affecting the people, because, you know, the common man sitting in the villages of India and Pakistan, or the small town of India and Pakistan, is watching these news channels, and there is such sort of it's toxic. Okay. You know, I mean, okay, we can sometimes look at it and laugh and we joke about it, but then you realize that these channels are being watched and believed by a lot of people, you know, because we have grown up thinking that what news channels say, right, is correct. Right. But unfortunately today, news channels are no longer news channels. They're actually low cost reality entertainment channels, right, looking for ratings and looking for, you know, I mean, news channels looking for ratings is a problem. Right. You know, then you're never going to be objective. You're always going to be playing to the gallery. And that is what is not allowing people to move forward. Therefore, I'm saying if, you know, there can be more interaction in an independent platform like cinema, right, that will really make a big difference. Right. But do you, like, now that I know, main aapse do din se mila aur aapko jis tarah dekh raha hu, do you really think that zarurat hai abhi hame us taraf jaane ki, kya कुछ थोड़ी सी और बजरंगी भाईजान नहीं होना चाहिए? दैट आई टोटली एग्री विद यू दैट समटाइम्स मे बी वी शुड ऑल्सो, यू राइट, क्रिएट दीज मोर ऑफ दीज यूटोपियन सिनारियोज एंड होप दैट वन डे दैट इज नो लॉन्गर यूटोपिया एंड बिकम्स रियालिटी. आई थिंक दैट एंड विद द काइंड ऑफ रिस्पॉन्स दैट माई फिल्म बजरंगी गॉट ओवर हियर, आई मीन आई मस्ट से आई एम टोटली ओवरवेल्म्ड. I started getting so many messages from Pakistan from the day after it released. It was unbelievable. Unknown people, they were somehow being able to access my number thanks to, you know, the social media, thanks to WhatsApp. You know, there were so many messages that started coming to me. And I said, and I'd never been to Pakistan. And I said that I spoke to the Pakistan High Commission and I said, I just want to go to Pakistan. So they asked me, kyun, matlab, aap kya function? I said, main sirf jaake Lahore ki sadkon pe chalna chahta hoon. And they were very happy, and I must say they gave me a visa within 24 hours. They said, "Jaiye aap." They gave them the visa. I walked across the Wagah border. It was a great thrill for me because I was shooting Bajrangi Bhaijaan right next to the Wagah border. The whole train scene where the girl steps out from the train and she gets separated from her mother was being shot at the border. And I remember we were there for about 12 days. And when we shoot, karte the, aur wahan ka hamara jo local caterer tha, wo अच्छा नहीं था. आई थिंक वो सोडा वोडा डालता था अपने खाने में. तो वी वर नॉट, वी नेवर यूज्ड टू लुक फॉरवर्ड टू द फूड ऑन द सेट. एंड वी यूज्ड टू बी स्टैंडिंग देयर लुकिंग अक्रॉस द बॉर्डर एंड सेड, यार सोचो आधे घंटे में लाहौर जाके खाना खा के वापस आ सकते हैं, लेकिन जा कर नहीं सकते. सो द फर्स्ट थिंग आई डिड व्हेन आई क्रॉस द बॉर्डर, आई वेंट एंड आई जस्ट स्ट्रोल्ड द स्ट्रीट्स ऑफ लाहौर, एट वेयर एवर आई वॉन्टेड टू, एंड हैड अ ब्लास्ट. एंड दैट्स व्हाई व्हेन असफर सेड आप कराची आएंगे मार्केटिंग के लिए, आई सेड जरूर आऊंगा. दैट्स फैंटास्टिक. तो आई होप कि हम आपको इस दफ़ा
इस वादे के साथ वापस भेज रहे हैं कि अब आने वाली फिल्मों में बहुत सारी बजरंगी भाईजान होंगी जी, और कोशिश रहेगी कहीं जाके फिर देखा जाएगा फैंटम बने ना बने इंशाल्लाह। यू नो आई रियली होप एंड मेरी दुआ है कि इस दफ़ा जब आप पाकिस्तान से वापस जाएं तो इतनी सारी खुशियां लेकर जाएं, इतनी सारी यादगार खूबसूरत यादें लेके जाएं कि उसकी खोज में आपको बार बार वापस पाकिस्तान आना पड़े इंशाल्लाह। एंड क्योंकि मुझे बहुत सारी चेहरे नज़र आ रहे हैं जो फ़िक्रमंद हैं कि शायद हम उनका बहुत सारा टाइम खा रहे हैं, सो मैं जानना चाहता हूं कि अगर कोई दो चार लोग ऐसे हैं जो बहुत अहम सवाल लेके बैठे हुए हैं अपने सीने पे और वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो वो बता दें, पूछ लें, फिर हम वक्फा कर लेते हैं चाय का। सर आई हैव अ क्वेश्चन हियर टुवर्ड्स योर राइट। सर आई मेट दिस इंडियन प्रोफेसर हु वाज फ्रॉम कलकत्ता इन लंदन और बॉलीवुड के ऊपर ही बात हो रही थी क्योंकि इंडियन है, तो वो मुझे बता रहे थे कि आप 10 बजे के बाद कलकत्ता की सड़कों पर निकले तो आप फुटपाथ पे चल नहीं सकते, लोग सो रहे हैं, लेकिन यही वो लोग हैं जो फ्राइडे का शो मिस नहीं करते। इसको हम बोलते हैं कस्टमर लॉयलिटी, जो बॉलीवुड ने बखूबी अचीव की है और यही वो फोर्स है जो बॉलीवुड को चला रही है इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग जी। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हम पाकिस्तान में अचीव नहीं कर पाए, बॉलीवुड कैसे अचीव कर गया ये, आई वुड लव टू हियर फ्रॉम यू। दैट्स अ बिग क्वेश्चन। आई डोंट नो, मुझे लगता है कि वट एवर लिटिल आई हैव ऑब्जर्व दिस, मुझे लगता है कि आपका जो प्राइमरी एंटरटेनमेंट ड्राइवर है वो आपके टेलीविजन है, एंड दैट इज़ द रीज़न वट आई फील वट एवर लिटिल आई हैव ऑब्जर्व अबाउट दिस इंडस्ट्री, आपका जो अच्छा टैलेंट है वो पहले आपके टेलीविजन इंडस्ट्री की तरफ जा रहा है। इंडिया में हमेशा फिल्म जो हैं वो प्राइमरी ड्राइवर रहा है एंटरटेनमेंट का, इसलिए हमारा जो बेस्ट टैलेंट है वो फिल्म की तरफ जाता है। So I think for long, I think your television has always been a bigger source of entertainment, not only here, but even there. I mean, I remember from, I was thrilled to meet Khabacha, right? Last night. Behroz Sabzwari. He still looks the same. Yeah, I was a child when I was watching it. So, I mean, even there, it's always been appreciated. So I think now in the last 5-6 years, one has seen a movement in Pakistan film industry where I think more energy and more funds and more resources are being dedicated to the film industry, and inshallah in another 10-15 years you will have, you know, a parallel industry here. But what probably he's trying to ask is ki aap koi tarkeeb thi, koi trick thi, kaise aapne charm kar liya logon ko? Nahi, koi tarkeeb nahi thi. I think the base was very strong, as I said, you know, hamare film stars from pre-partition days have been icons in our industry, aur wo you know, even in the 50s and 60s it continued, and till date thankfully hamari film industry bahut zyada strongly support ki jati hai hamare audience se, as I said, I think in the years to come hopefully the Pakistan audience will support their films as strongly as they support their television industry. Excellent. Any more questions, anyone? There's this lady. Yes. Hello, sir. Welcome to Pakistan. My name is Faza Khan. My question for you is, I'm a struggling documentary maker and I can understand the pain of documentary makers, especially in India and Pakistan. Basically, हम लोग underprivileged areas में जाके documentaries बनाते हैं और उनके issues cover करते हैं. सबसे पहला मेरा question और important question यही है कि जो अब तक हमें difficulties आ रही हैं वो ये है कि unfortunately पाकिस्तान और इंडिया में documentary को इतना serious नहीं लिया जाता और उसको कोई sponsor भी नहीं मिलता है. Being a student हमें अपने पैसे खर्च करने पड़ते हैं, हमारा finance से इतना अच्छा कोई relationship नहीं है, तो वो लोग जिनके पास इतना फाइनेंस है भी नहीं और वो डॉक्यूमेंट्री एक अच्छे सब्जेक्ट पे बनाना चाहते हैं, वो किस तरीके से डॉक्यूमेंट्री बना सकते हैं? जी नहीं, आपने सही कहा, ये एक बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में भी एंड आई एम श्योर यहाँ भी. गेटिंग फंडिंग फॉर डॉक्यूमेंट्रीज इज ऑलवेज अ स्ट्रगल. जैसे आपने कहा स्ट्रगलिंग डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर, वो डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर्स दैट्स अ प्रेजेंट कंटिन्यूसली ऑलवेज स्ट्रगलिंग. पहले तो टू गेट फंड्स टू मेक इट एंड देन टू शोकेस इट ताकि लोग देख सकें. आई थिंक थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट्रीज को स्टेट सपोर्ट भी मिलना चाहिए. स्टेट सपोर्ट में ऑफकोर्स इनहेरेंट प्रॉब्लम्स होती हैं कि वो थोड़ा सा उसमें प्रोपागेंडा घुस जाता है एंड पीपल डोंट टेक इट वेरी सीरियसली, लेकिन इन टर्म्स ऑफ बींग एबल टू शो इट शो केसेस एंड बींग एबल टू एक्सेस फंड्स, आई थिंक काफ़ी मुल्कों में डॉक्यूमेंट्रीज को हमेशा स्टेट सपोर्ट मिलता है क्योंकि इट्स नॉट अ फॉर्मेट जो आप कमर्शली बेच सकते हैं, अनलेस आप यू नो फेस्टिवल सर्किट करें, उसके लिए भी एक खर्चा होता है. डिवेलपमेंट डॉक्यूमेंट्रीज आई बिलीव आप ज़्यादातर उस किस्म की डॉक्यूमेंट्रीज बना रही हैं, उनके लिए यू नो टेलीविजन चैनल्स नीड्स टू कम अप.
इंडिया में अब थोड़ा बहुत शुरू हुआ है कि कुछ न्यूज़ चैनल्स ने एक स्लॉट शुरू किया है जो डेवलपमेंटल डॉक्यूमेंट्रीज हैं उनको सपोर्ट कर रहे हैं ताकि एक उनको एक सोर्स मिले जहां वो दिखा सकें एंड देन ऑल्सो दे अर्न सम मनी फ्रॉम इट. बट सोशल मीडिया आई थिंक सोशल मीडिया बट सोशल मीडिया में अनफॉर्चुनेटली रेवेन्यू रिकवरी नहीं है, मतलब देयर इज नो वे ऑफ बीइंग एबल टू गेट फंडिंग फॉर इट. ऑफकोर्स क्राउड फंडिंग भी एक जरिया है जो डॉक्यूमेंट्रीज के साथ काफ़ी यूज़ किया जा रहा है इंडिया में, वे आप अपना एक जो कॉन्सेप्ट है उसको सोशल मीडिया पर डालें एंड देन इन्वाइट फंड्स, काफ़ी लोग दे कम फॉरवर्ड. फॉर्चुनेटली फॉर डॉक्यूमेंट्रीज यू डोंट नीड द काइंड ऑफ फंडिंग यू नीड फॉर फीचर्स, बट इट्स अ कॉन्स्टेंट स्ट्रगल एंड बिलीव मी इट्स अ स्ट्रगल ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड, सो यू नॉट अलोन. हेलो सर, I just want to ask a small question. My name is Dr. Mohammad Wasi Bartley. आपने ये बच्ची का जिक्र किया श्यामा का, how did you find her and how did you train her? That is what I would like to know. जी शाहिदा, जिसको मुन्नी बुलाते हैं हम, उनका असली नाम है हर्षाली मल्होत्रा. तो जब मैंने लिखी वो स्क्रिप्ट, मुझे पता था कि सबसे इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर इस फिल्म का है मुन्नी का. यू नो आई यूज टू टेल सलमान ऑल्सो कि अल्टीमेटली आप सपोर्टिंग एक्टर हैं इस कैरेक्टर के लिए. एंड मैंने अपने कास्टिंग डायरेक्टर को भी यही बोला था कि ये फिल्म अच्छी बन जाएगी क्योंकि हम स्क्रिप्ट से खुश थे, लेकिन अगर इस बच्ची का की कास्टिंग करेक्ट नहीं हुई इस फिल्म की फुल पोटेंशियल रियलाइज नहीं कर पाएंगे हम हमेशा. सो बिलीव इट और नॉट, हमने 1000 बच्चियों को ऑडिशन किया इस रोल के लिए एंड नॉट ओनली इन इंडिया, वी ऑल्सो ऑडिशन देम, क्योंकि बच्ची बोलती नहीं है तो वो लैंग्वेज बैरियर नहीं था. तो वी ऑडिशन इन 6-7 कंट्रीज इन इंडिया, वी ऑडिशन इन ईरान, क्योंकि यू नो ईरानियन सिनेमा में आई हैव नेवर सीन बेटर चाइल्ड एक्टर्स देन इन ईरानियन सिनेमा. तो ईरान में ऑडिशन के, काबुल में भी ऑडिशन करे. फाइनली हर्षाली मिली हमें दिल्ली में, ये एक्चुअली हिमाचल प्रदेश से हैं. और फिर हम आई ब्रॉट अबाउट 12 गर्ल्स टू बॉम्बे. एक महीने का वर्कशॉप किया मैंने उन लड़कियों के साथ, जहाँ रोज़ हम जाते थे, बेसिकली उनके साथ बातचीत करते थे, खेलते थे और कैमरा हमेशा रोल करता था ताकि वो भूल जाएं कि कैमरा क्या चीज़ है और कैमरा को देखना, मतलब पहले 2-3 दिन एक फैसिनेशन रहता है, पहले देखती रहती थी वो लेंस में, लेकिन 4-5 दिन के बाद वो भूल गई, एक कॉन्फिडेंस आ गया. और वो मैं चाहता था, एक कॉन्फिडेंस देखना चाहता था, क्योंकि आई थिंक 6 साल की बच्ची में आप ये नहीं देख सकते कि इसको एक्टिंग आती है या नहीं, दैट्स अप टू यू एज अ डायरेक्टर कि आप उनसे करवा सकते हैं एक्टिंग या नहीं, दे लाइक अ क्लीन स्लेट. लेकिन आई वॉन्टेड टू सी अ कॉन्फिडेंस एंड आई वॉन्टेड टू सी एक डिज़ायर कि मैं ये फिल्म करना चाहती हूँ. मुझे वैसी बच्ची एक नहीं चाहता था जिसको रोज़ एक टॉफी दें और बोले बेटा आ जाओ एक शॉट दे दो. यू नो एक सलमान खान काफ़ी है हमारे सेट पे, एक और सलमान खान ले आए. तो आई सेड कि लेकिन इस बच्ची में, हर्षाली में, वो एक डिज़ायर था. मुझे याद है पहले दिन एट द एंड ऑफ द फर्स्ट डे शी केम अप टू मी फुल कॉन्फिडेंस एंड शी सेड, कबीर अंकल मुझे बुलाती है, वो कबीर अंकल ये फिल्म तो मैं ही करूँगी इन फ्रंट ऑफ ऑल द अदर गर्ल्स ओवर देयर. एंड शी रियली वर्कड हार्ड और जो एक बर्निंग एम्बिशन उस 6 साल की बच्ची में था वो फिल्म करने का, दैट्स वॉट आई थिंक मेड अ परफॉर्म द वे शी डिड. उसने पहले कोई कभी नहीं, ये पहली फिल्म, पहली फिल्म है, एक दो एड करे हैं, शी हैज फेस द कैमरा, लेकिन ये पहली फिल्म थी एंड मुश्किल फिल्म थी लॉजिस्टिकली क्योंकि हम बहुत ट्रैवल कर रहे थे. Especially to play a deaf and dumb absolutely, girl, and then, you know, and even for me as a director, I think challenge to wahi tha. Bilkul. You know, aap एक अडल्ट एक्टर को बोल सकते हैं कि भाई इस फिल्म में, इस सीन में आपको रोना है और यू नो ये बैकग्राउंड है, ये हुआ है इसलिए आप रो रहे हैं. तो वो जाएंगे एक्टर्स अपना कुछ करेंगे, अपने क्राफ्ट पे डिपेंड करेंगे, कुछ अपना इंटरनलाइज करेंगे, आएंगे ग्लिसरीन डालेंगे जो भी करेंगे, आके रोएंगे, फिर मैं बोलूँगा ठीक रोया नहीं रोया वो अलग बात है. बच्ची को बोलो आपको रोना है तो वो बोल रही है कैसे रोऊंगी मैं, नाउ व्हाट डू यू डू, सो यू हैव टू सिट विद हर एंड से अच्छा ऐसे करते हैं, ऐसा एक्सप्रेशन करो, अच्छा आप ग्लिसरीन भी नहीं डाल सकते हैं बच्ची की आंखों में, अच्छा थोड़ा पानी स्ट्रेटेजिकली प्लेस करते थे आईलिड्स पे, देन अ कॉम्बिनेशन ऑफ यू नो ऑल काइंड्स ऑफ एक्सप्रेशंस कि यू नो डीप ब्रीदिंग, अपने लिप्स को थोड़ा करो. इट वॉज सच अ वंडरफुल प्रोसेस फॉर मी एज अ डायरेक्टर टू डू दैट, बिकॉज इफ यू सी द ऑफ टेक्स, यू नो देयर इज अ सीन जिसमें रो रही है वो और आप एज एन ऑडियंस आप उसको देख रहे हैं, आपका दिल टूट रहा है, ये बच्ची रो रही है, जैसे ही कट बोला she looks at me and says kaisa kiya, you know, so, which suddenly says wow, this is the magic of acting, this is what acting is all about. This is also what you call ambition. Ji agar aapke andar wo khwahish ho na karne ki, absolutely fir aap kuch bhi, if you have the passion you can achieve anything. Bilkul passionate. Anyone else sir? Ji ji okay yeah. I first of all feel honored to be asking you a question. I want to know ke what do you think ki agar for example
इंडियन एक्टर्स पाकिस्तानी मूवीज में एक्ट करें तो कितना प्रोडक्टिव होगा और कितना अच्छा होगा फॉर द बोथ कंट्रीज यू नो रिलेशनशिप वाइज आपको कैसा लगता है व्हाट आर यू व्यूज ऑन इट कि अगर इंडियन एक्टर्स इन द पाकिस्तानी मूवीज यू नो अगर इसमें एडजस्ट हो सकें जी आई मीन ऑफकोर्स इट वुड बी ग्रेट बट आई वुड से दैट राइट नाउ एज यू नो वी मेंशन देयर इज अ बिट ऑफ अ स्ट्रगल टू ऑलवेज रेज फंड्स it would be better to sort of maybe have the reverse having much more because if you bring a big star from India unki fees itni high hoti hai ki wo unviable kar dete hain films ko so I think right now let us receive all your talent give it to us I'm being a little more selfish over here and you know create an atmosphere where then people can see that there is true co-productions collaborations happening in films and then of course once that barrier is brought down then there can be a free flow of talent from you know one side to the other चिल्ला के बोल दीजिए हेलो या मैं आज बेसिकली पढ़ रहा था टाइगर श्रॉफ इज बेसिकली चार्जिंग लेस फॉर द पाकिस्तानी मूवीज एक्सप्रेस वे पे आ रहा था आई डोंट नो इफ इट्स ट्रू और नॉट बट यू नो दैट वुड बी अ गुड मूव आई मीन एब्सोल्युटली व्हाई नॉट आई मीन एज अ सेन एक्टर्स एसेंशियली यू नो रिएक्ट टू स्क्रिप्ट्स अगर कोई स्क्रिप्ट होगी अगर आप किसी को स्क्रिप्ट देंगे आई एम श्योर उनमें भी एक्साइटेड व्हाई विल दे नॉट डू इट एक्टर्स आई थिंक creatures of you know being able to if you excite them with a script with a good character they'll definitely do that at the end I want a selfie with you as well just like many other people thank you I didn't get that either kya kaha beta aapne yeah a selfie with you just like oh selfie other, like that you'll get enough chances of that so sir maine gana banaya hai to fir I cannot say no to a selfie bilkul thank you very much thank you. I think this Kabir was it was pleasure. A fantastic evening for all of us thank you so much Thank you, Kabir, and thank you, Asim. I will request Mr. Chand Nawab to present the Ajrak. He is the actual character, the famous Chand Nawab. Thank you, Mr. Chand Nawab. Kabir, please sit. I will request President Talib Kareem, Masood Hashmi, to please join us and present the plaque to Asim Raza. Pehle. One special request before presenting the plaque to Kabir. Tomorrow's venue is Crystal Ballroom at the first floor, same floor, and the starting time is 9 a.m. All of you are requested to please join us tomorrow at 9 a.m. at Crystal Ballroom. Now I will request President Talib Kareem to present the plaque to Kabir Khan, and I am also joining. Tea is ready now. Please enjoy your tea.